हेलो गाइस, आज की वीडियो में आपको लेकर आए हैं अपने फ़ोन में रिंगटोन सेट कैसे करें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आप अपनी सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करें। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको देख सकते हैं, आप साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद guys, आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोन रिंगटोन, इस पर क्लिक करें। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई सी फ़ोन रिंगटोन सेट कर सकते हैं इसे। तो गाइस, देखते हैं कितनी सारी रिंगटोन है अभी हमारी। तो गाइस, मैंने यहाँ पे गिलास की रिंगटोन सेट कर दी। तो गाइस, अपनी सेटिंग में जाके अपनी गिलास कोई सी भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं। गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय।